अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको 6 ब्रेड की रेसिपीज़ बताएंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपको हमारी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इसके लिए हमें चाहिए हाफ कप हमने गाजर लिया है, इसे डाइस किया हुआ है। फ्रेंच बीन्स लेंगे हाफ कप, स्वीट कॉर्न लेंगे हाफ कप और मेयोनीज लेंगे। एक गिलास मेयोनीज लिया है हमने 1 कप, 1 टेबलस्पून रेड चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर और नमक। और ब्रेड लेंगे। पहले हम पूरी वेजिस को मिक्स कर लेंगे, गाजर, फ्रेंच बीन और स्वीट कॉर्न। आप अपनी पसंद के वेजिस ले सकते हैं। इसे हमें प्रेशर कुक करना है, 1 विजिल लेना है आपको। 1 विजिल लेने के बाद हमारे वेजिस बॉईल हो गए हैं। इसके अंदर इसे हम कम्प्लीटली पहले ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद ही आपको इसके अंदर स्पाइसेस डालना है, तो आपको इसका ध्यान देना है। मेयोनीज डालेंगे, अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। आप अपनी पसंद के हिसाब से मेयोनीज को कम ज़्यादा कर सकते हैं। 2 ब्रेड स्लाइसेस लेंगे और इस तरह से हम इसे रोल कर लेंगे। कटर लेके हमें इसके राउंड ब्रेड विल्स बना लेना है। पूरे ब्रेड विल्स हम सिमिलर वे में बना के रख लेंगे। ब्रेड क्रम्स लिया है हमने, अंडे में काली मिर्च और नमक डालेंगे। ब्रेड पीसेस को हम अंडे में डिप कर लेंगे। ब्रेड क्रम्स में कोट करना है, इसे डीप फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे इसे फ्राई करना है हमें। आपको इसका ध्यान देना है, लो फ्लेम नहीं रखेंगे वरना आपका ब्रेड बिल्कुल तेल पी लेगा। इसे क्रिस्प और गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। ब्रेड पॉकेट्स तैयार है। हम इसे बीच में से काट लेंगे और 2 पीसेस में काट लेना है इसे। स्टफिंग भर लेना है ये पॉकेट्स के अंदर। मायो ब्रेड पॉकेट्स तैयार है। अगर आपको इसके लिए हमें चाहिए हाफ कप स्वीट कॉर्न लेंगे, बॉइल्ड है ये। 1.5 कप पालक है, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स, ब्लैक पेपर हाफ टीस्पून नमक, 1 टीस्पून मैदा, 1 कप दूध लेंगे। चीज स्लाइसेस हैं और 1 टेबलस्पून हमने चॉप्ड गार्लिक लिया है। पहले पैन में हम 2 टेबलस्पून तेल डाल लेंगे। इसमें लहसुन डाल लेंगे चॉप्ड किया हुआ। 2 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे भून लेंगे। इसमें हमने जो बॉइल्ड स्वीट कॉर्न था वो डाल लेंगे। 2 मिनट के लिए इसे सौते कर लेंगे। फिर हमने इसे पालक को धो के चॉप कर लिया था, इसे भी डाल लेंगे। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे और जब तक पालक सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हम इसे लो फ्लेम पे पका लेंगे। पालक देखिए अभी सॉफ्ट हो चुकी है। इसके अंदर हम मैदा डाल लेंगे और इसे भून लेंगे। इसके अंदर 1 मिनट के लिए आप इसके अंदर फ्राई कर ले। अब इसमें हम दूध डालेंगे। दूध डालते ही आपको इमीडिएटली चम्मच हिलाना है वरना इसके अंदर लम्स पड़ जाएंगे। सॉल्ट और ब्लैक पेपर डाल लेंगे। रेड चिली फ्लेक्स डाल लेंगे। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें और जब तक ये थिक ना हो जाए तब तक हम इसे कंटिन्यूसली चम्मच हिलाते हुए पका लेंगे। जब ये पक जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा, इसे ठंडा कर लेंगे। अब हम बटर लगा लेंगे ब्रेड के ऊपर। ग्रिल पैन को हमने गरम कर लिया था। ब्रेड को इसके अंदर रख लेंगे। 5 मिनट हम इसे टोस्ट करने के बाद इसके ऊपर चीज स्लाइस रख लेंगे और स्टफिंग रख लेंगे। अच्छी तरह से इसे भर के हमने स्टफिंग कर लेना है। दूसरा जो ब्रेड हमने टोस्ट करके रखा था वो इसके ऊपर हम कवर कर लेंगे। 5 मिनट इसे टोस्ट कर लेंगे लो फ्लेम के ऊपर। इसे हम फ्लिप कर लेंगे।
इस तरह से आप कर लेंगे तो आपको बहुत अच्छा डिज़ाइन बन जाएगा। वेफर डिज़ाइन लग रहा है ये। 5 मिनट और हम इसे टोस्ट करेंगे लो फ्लेम के ऊपर। अब ये तैयार हो चुका है। गैस स्विच ऑफ कर देंगे और उसे निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा सैंडविच बनके तैयार हो गया है। कितने अच्छे ग्रिल मार्क्स आए हैं इसके ऊपर। इसे कट करके बताते हैं आपको। ये ब्रेड स्लाइसेस ले लिए हैं हमने, उसे कटर से आप राउंड पीसेस में काट लेंगे। श्रेडेड चिकन है 1 कप, 3 उबले हुए आलू है, ब्रेड क्रम्स, मैदा लेंगे, 1 टीस्पून सोया सॉस, 1 टेबलस्पून ग्रीन चिली पेस्ट, 2 टेबलस्पून शेजवान सॉस, नमक और आइसक्रीम स्टिक्स। फिलिंग बना लेंगे। पहले हम उबले हुए आलू लेंगे, इसे मैश कर लिया हमने। श्रेडेड चिकन डालेंगे इसके अंदर, शेजवान सॉस डाल लें, सोया सॉस डाल लेंगे और नमक डाल लेंगे। 1 टेबलस्पून ग्रीन चिली पेस्ट डाल लिया है। अगर आप मिर्ची कम खाते हैं तो आप इससे कम भी डाल सकते हैं। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम मैदे का घोल बना लेंगे। मैदे में पानी डाल लेना है और एक थिक पेस्ट बना लेना है हमें। अच्छी तरह से इसे मिक्स करते हुए, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक थिक पेस्ट बना लेंगे। अब ये पेस्ट तैयार हो गया है। हमने ब्रेड के अंदर स्टफिंग लगा लेंगे। अच्छी तरह से इसे इवनली स्प्रेड कर लेना है और दूसरे ब्रेड स्लाइस से हम इसे कवर कर लेंगे। फिलिंग को अंदर इस तरह से हम एडजस्ट कर लें। इसी तरह से पूरे बना के रख लेना है हमें। ये ब्रेड स्लाइसेस को हम ये मैदे के घोल में इसे डिप कर लेंगे। चारों तरफ से इसे अच्छी तरह से लगा लेना है। अब इसे हम ब्रेड क्रम्स में रख लेंगे और अच्छी तरह से इसे कोट कर लेंगे ब्रेड क्रम्स से। अच्छी तरह से चारों तरफ से इसे कोट कर लेंगे और ये आइसक्रीम स्टिक लेकर हमें इस तरह से हमें ब्रेड स्टिक में लगा लेना है और इसे हम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। और इसे डीप फ्राई कर लेंगे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे। जब एक साइड हो जाएगा क्रिस्प तब हम इसे टर्न कर लेंगे और ये गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम, जब तक ये दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प ना हो जाए, इसे फ्राई कर लेना है। किचन टॉवल पे इसे निकाल लेंगे। केचप के साथ इसे सर्व कीजिए। 150 ग्राम्स बोनलेस चिकन लेंगे, ब्रेड स्लाइसेस लेंगे, 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, 5 हरी मिर्च का पेस्ट लेंगे, नमक, बटर, ऑरिगेनो, 1 टेबलस्पून रेड चिली सॉस, 1 टेबलस्पून बारबेक्यू सॉस और चीज क्यूब्स। पैन में 1 टेबलस्पून तेल डालेंगे, चिकन के पीसेस डालेंगे। छोटे छोटे पीसेस काट लेना है हमें बोनलेस चिकन के। जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे, अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। ग्रीन चिली पेस्ट डालेंगे, अच्छी तरह से इसे मिक्स कर ले। 1 टेबलस्पून बारबेक्यू सॉस, 1 टेबलस्पून रेड चिली सॉस,
अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। इसे लो फ्लेम पे पकने के लिए रखेंगे जब तक चिकन अच्छी तरह से गल ना जाए। जब चिकन अच्छी तरह से ड्राई हो जाएगा तब हम गैस बंद कर देंगे और इसे अच्छी तरह से कम्प्लीटली ठंडा होने के लिए रख देंगे। एक बड़ा कटर लेके अब ब्रेड के इस तरह से राउंड सर्कल्स काट लेना है। छोटा कटर लेके इस तरह से हम स्मॉल रिंग्स बना लेंगे। इस तरह के हमें रिंग्स बना लेना है। इस तरह से हम डिस्क बनाएंगे। एक ब्रेड के ऊपर दूसरा ब्रेड रखेंगे। पहले हम डिस्क बना लेंगे। स्टफिंग को भर लेंगे। स्टफिंग बिल्कुल कंप्लीटली ठंडी होनी चाहिए। ग्रेटेड चीज लेंगे और चिकन के ऊपर रख लेंगे। स्टफिंग के ऊपर अच्छी तरह से हमें चीज को डाल लेना है। ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर लेंगे इसके ऊपर। चिली फ्लेक्स भी डाल लेंगे। हमें बटर लेंगे और ये ब्रेड डिस्क के ऊपर हम इसे अच्छी तरह से अप्लाई कर लेंगे। एक बेकिंग डिश लिया है हमने और पूरे ब्रेड डिस्क को इसके अंदर रख लेंगे। माइक्रोवेव को हमने प्री हीट करके रख लिया था। अब हम इसे बेक कर लेंगे कन्वेक्शन मोड पे। 10 से 15 मिनट के लिए इसे बेक कर लेना है। 15 मिनट के बाद चीजी चिकन ब्रेड डिश तैयार है। हमने 4 कलर के कैप्सिकम लिए हैं, ग्रीन, येलो, ऑरेंज और रेड कैप्सिकम लिया है हमने। इसे आप चॉप करके अच्छी तरह से निचोड़ के इसका पानी पूरा निकाल के बिल्कुल ड्राई करना है। सैंडविच ब्रेड लिया है हमने। नमक है। 4 हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया है हमने। चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, ग्रेटेड चीज है, बटर और 100 ग्राम्स हमने पनीर लिया है। इसे भी ग्रेट करके रख लिया है। पहले हम ब्रेड के ऊपर बटर लगा लेंगे। बटर लगाने से आपका टोस्ट सॉगी नहीं होगा उसके ऊपर वेजिटेबल्स रखने के बाद, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। बटर लगाने के बाद हम इसे टोस्ट कर लेंगे वन साइड जब तक ये थोड़ा सा क्रिस्प ना हो जाए। अब हम इसका फिलिंग बना लेंगे। बाउल में हम पनीर डाल लेंगे। ग्रेटेड पनीर डाल लिया है। कैप्सिकम डाल लेंगे जिसे हमने चॉप कर लिया था। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। नमक डाल लेंगे। ऑरिगेनो डाल लेंगे। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें। ग्रीन चिली पेस्ट डाल लेंगे। अब ये ब्रेड एक तरफ से टोस्ट हो चुका है। इसके ऊपर हम फिलिंग रख लेंगे। ग्रेटेड चीज ऊपर से रख लेंगे और चिली फ्लेक्स को हम स्प्रिंकल कर लेंगे इसके ऊपर। और इसे हम तवे के ऊपर क्रिस्प होने तक इसे टोस्ट कर लेंगे। अब हम सेकंड मेथड बता रहे हैं। कैप्सिकम मिक्सचर में हम चीज डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ऐसे टोस्टेड ब्रेड के ऊपर रख लेंगे। इसे भी हम तवे के ऊपर क्रिस्प होने तक इसे अच्छी तरह से टोस्ट कर लेंगे। आपका पनीर चिली चीज टोस्ट तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अल्लाह हाफिज।